तो भैया सभी जन को जय जय सिया राम पहुंचे और हमें आपके देसी देख बिना ब्रेक और नाउ एंड लोकेश और आपके बीच खबर लेके आ गए तड़क फड़क। आपको बता दें कि तमाम जो मोड़ी मोड़ा जो फटफटात भाई बुलेट चलाऊ भाई जाऊ थे और कट्टा लगाए रहू थे ती को लेके आपको बता दें कि दतिया के नवागत पुलिस अधीक्षक मयूर खंडेलवाल ने जो है कमर कस ली और ऐसे लोगों पे करी है कड़ी कार्रवाई। ऐसी जानकारी कल राजगढ़ चौराहे पर दतिया पुलिस अधीक्षक एवं पुलिस टीम ने जो है वाहन चेकिंग करी और जब वाहन चेकिंग के दौरान मीडिया से चर्चा करने के दौरान कही। आपको बता दें कि मयूर खंडेलवाल दतिया पुलिस अधीक्षक को साफ तौर पर कहवा है कि जो साइलेंसर से जो फटफटात भाई आवाज आउट है, दारू पी के गाड़ी चलाऊ थे, अब उनकी खैर नहीं है। और सबसे ज्यादा बड़ी तो खलकोटो उनको ये जो अवैध हथियार लगाते हुए मिले। उनने साफ तौर पे कह रही कि दतिया की यातायात व्यवस्था को सुधारना उनकी पहली जिम्मेदारी है। तो भैया सावधान हो जाइए, ऐसे लोग जो खुरापात करते हैं, जो बुलेट तो चलाते हैं फटफट की आवाज उनकी बुलेट से आउट है और गच्छू लोग जो है कट्टे लगाए घूमते हैं। अब ऐसे लोगों पे जो है दतिया पुलिस अधीक्षक मयूर खंडेलवाल को जो है शिकंजा कसत भाव नजर आए। अब आपको सुना रहे कि कच्छू कह रहे दतिया के नए पुलिस अधीक्षक मयूर खंडेलवाल, देख लो। लेकिन आप लोगों से कहें हमारे चैनल को लाइक फॉलो सब्सक्राइब जरूर करो और हमारा प्रयास है देसी अंदाज में आपके बीच जन समस्याएं और खबरें ले आवे को। तो जय जय सिया राम। जो लोग साइलेंसर को मॉडिफाई कर लेते हैं और स्टंट करते हैं उन पर भी नकेल कसी जा रही है। इस तरह से ड्रिंक एंड ड्राइव पर भी केस किए जाएंगे। पुलिस की यही कोशिश है कि जो बदमाश हैं उसके जो हौसले हैं वो पस्त हों और जो शांतिपूर्वक जो दतिया की आम जनता है वो अपना कानून व्यवस्था से खुश रहे और उसको इतना मजबूत बनाना है ताकि दतिया की जनता शांतिपूर्वक अपना जीवन व्यतीत कर सके। और इसके अलावा इसी उपलक्ष्य में एक हेलमेट वितरण का कार्यक्रम भी यहाँ पर राजगढ़ किराए पर किया गया है, जिसमें कई लोगों को हेलमेट वितरण किया गया है और उनको समझाइश की गई है कि हेलमेट पहने। ये पुलिस की पहल की गई है। आज बहुत बड़ी संख्या में कार्य किया जा रहा है। धीरे धीरे करके सभी को समझाइश दी जाएगी। अभी कई नाबालिग भी मिल रहे हैं, उनको हम समझाइश दे रहे हैं और अभी उस टाइम पर तो वाहन रोक ले रहे हैं, लेकिन आगे के लिए भविष्य के लिए इस पर भी सख्ती से कार्रवाई की जाएगी। क्योंकि कल को कोई भी घटना होती है तो न सिर्फ उस बच्चे को चोट पहुंचेगी, साथ में किसी सामने वाले को भी चोट पहुंच सकती है। बिना लाइसेंस पर चलाने वालों पर भी कार्रवाई। बिल्कुल पुलिस बार बार सड़कों पर उतरेगी और अलग अलग दिशा में अलग अलग प्रकार से अभियान चलाएगी और ट्रैफिक का भी चालान चलेगा और अवैध कट्टों पर भी लगातार चलेगा।